ਘਟਾਲਾ ਹੋਇਆ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਹੋਇਆ, ਕਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਮੈਂਬਰ ਕਮੇਟੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨਾ ਜਾ ਕੇ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ? ਸਾਰਾਗੜੀ ਚ ਇੱਕ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ ਸਰਾਂ ਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਖਰੀਦਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਇੱਕ ਫਰਮ ਕੋਲ 5,56,00,000 ਕੁਝ ਹਜ਼ਾਰ ਉੱਤੇ ਰੁਪਏ ਨੇ। ਇਹਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਸੀ 239 ਕਮਰਿਆਂ ਲਈ ਖਰੀਦਿਆ ਸੀ। ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ ਉੱਤੇ ਖਰੀਦ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਸਖਤ ਹੋਣੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਦੋ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਦਸਖਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਪਰ ਸਰਦਾਰ ਰਘੂਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਿਰਕ ਨੇ ਦਸਖਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ। ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਦਾਲ ਵਿੱਚ ਕਾਲਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਦਾਲ ਕਾਲੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ। ਭਈ ਜੇ ਇੱਥੇ ਵਧੀਆ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਖਰੀਦਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ? ਕੀ ਚਾਈਨਾ ਤੋਂ ਇਹੋ ਰੇਟ ਆ? ਕੀ ਇਹ ਕੰਪਨੀ ਵੀ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਹੈ? ਇਹ ਜੇ ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਲ ਨੇ ਸ਼ੱਕ ਦੇ ਘੇਰੇ 'ਚ ਨੇ। ਦੁਖਾਂਤ ਇਹ ਆ ਕਿ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਐਕਟ ਅਨੁਸਾਰ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਮੈਂਬਰ ਦਾ ਖੂਨੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਮੈਂਬਰ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਸਰਵਿਸ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਅੱਜ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਉਹ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਭਤੀਜੇ ਜਵਾਈ ਲੜਕੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਵਿੱਚ ਸਰਵਿਸ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਉਹ ਨਿੱਜੀ ਹਿੱਤਾਂ ਕਰਕੇ ਇਸ ਸੰਸਥਾ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਦੋਸਤੋ, ਪੰਜਾਬ ਨਿਊਜ਼ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੀਆਂ ਚੋਣਾਂ ਲੈ ਕੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕਿਆਸਾਂ ਲਗਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਨਵੰਬਰ ਤੱਕ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਵੀ ਤਰੀਕ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ। ਦੂਸਰੇ ਪਾਸੇ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਘਪਲੇ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਉਹ ਜੱਗ ਹੋਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ। ਮਾਮਲਾ 2017 ਦਾ, 17 ਦੇ ਘਪਲਾ ਹੋਇਆ ਸੀ ਫਰਨੀਚਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਜੋ ਸਾਰਾਗੜੀ ਸਦਾਂ ਸੀ ਉਸ ਉੱਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਉਸ ਫਰਨੀਚਰ ਲੈ ਕੇ ਸਵਾਲ ਚੱਕੇ ਗਏ ਨੇ। ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਇੱਕ ਘੁਟਾਲੇ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਛਪ ਚੁੱਕੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਹੁਣ ਕਟਗਹਿ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕੁਛ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਕੱਤਰ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਹਪੁਰ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅਹਿਮ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਘੁਟਾਲੇ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਬਾਅਦ ਆ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿ ਅੱਗੇ ਜਾ ਕੇ ਸਿਆਸੀ ਚੋਣਾਂ ਨੇ ਉਸ ਉੱਪਰ ਕੋਈ ਲਾਹਾ ਲਿਆ ਜਾਏਗਾ, ਜਾਂ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਜੇ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਦੇ ਘੁਟਾਲੇ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਐਸ ਜੀ ਪੀ ਸੀ ਚੋਣਾਂ ਉੱਪਰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਣ ਵਾਲਾ। ਅਮਰੀਕ ਸਿੰਘ ਸ਼ਾਹਪੁਰ ਨੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਖਾਲਸਾ, ਫਤਿਹ ਜੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰਾ ਸਵਾਲ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਘੁਟਾਲਾ ਹੋਇਆ ਕਿਵੇਂ ਹੈ, ਕਿੰਨੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦਾ ਹੋਇਆ, ਕਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਮੈਂਬਰ ਕਮੇਟੀ ਹੈਗੀ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨਾ ਜਾ ਕੇ ਸਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਸਨ? ਵੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਸਾਰਾਗੜੀ 'ਚ ਇੱਕ ਬਣਾਈ ਗਈ ਸੀ ਸਰਾਂ, ਉਹਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਖਰੀਦਿਆ ਗਿਆ ਸੀ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਇੱਕ ਫਰਮ ਕੋਲੋਂ। ਉਹਦੇ ਖਰੀਦ ਕਰਨ ਵਾਲੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਤਿੰਨ ਮੈਂਬਰ ਸੀ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੇ ਸਕੱਤਰ ਸਰਦਾਰ ਹਰਚਰਨ ਸਿੰਘ, ਲੰਬਾ ਸਮਾਂ ਸੀਨੀਅਰ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਹੇ ਰਘੂਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਿਰਕ, ਅਤੇ ਸ਼੍ਰੋਮਣੀ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਜਨਰਲ ਸਕੱਤਰ ਰਹੇ ਪਿਛਲੀ ਟਰਮ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਵੀ ਸੀਨੀਅਰ ਮੀਤ ਪ੍ਰਧਾਨ ਰਹੇ ਨੇ, ਸਰਦਾਰ ਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮਹਿਤਾ। ਇਹਨਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇ ਆਧਾਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਕਮੇਟੀ ਬਣੀ ਸੀ ਅਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 5,56,00,000 ਕੁਝ ਹਜ਼ਾਰ ਉੱਤੇ ਰੁਪਏ ਨੇ, ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਫਰਨੀਚਰ ਸੀ 239 ਕਮਰਿਆਂ ਲਈ ਖਰੀਦਿਆ ਸੀ। ਫਰਨੀਚਰ ਖਰੀਦਿਆ ਗਿਆ, ਪੇਮੈਂਟ ਹੋ ਗਈ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬਿੱਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਬਿੱਲਾਂ ਉੱਤੇ ਖਰੀਦ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂਬਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਦਸਖਤ ਹੋਣੇ ਲਾਜ਼ਮੀ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਜੇ ਤਿੰਨ ਮੈਂਬਰ ਚਾਈਨਾ ਗਏ ਸੀ? ਹਾਂ, ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੇ ਖਰੀਦ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਤਿੰਨੇ ਸੀ, ਤਿੰਨੇ ਸੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਖਰੀਦ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਮੈਂਬਰ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਸਖਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਉਹਦੇ 'ਤੇ। ਦੋ ਮੈਂਬਰਾਂ ਨੇ ਦਸਖਤ ਕਰ ਦਿੱਤੇ ਪਰ ਸਰਦਾਰ ਰਘੂਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਿਰਕ ਨੇ ਦਸਖਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ। ਇਹ 17 ਦਾ ਮਸਲਾ ਹੈ, ਅੱਜ 21 ਆ ਗਿਆ, 4 ਸਾਲ ਦਾ ਸਮਾਂ ਲਗਭਗ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਸਲਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਆਡਿਟ ਦੇ ਸਮੇਂ ਇਹ ਓਬਜੈਕਸ਼ਨ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਬਿੱਲ ਉਨ੍ਹਾਂ ਚਿਰ ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਜਿੰਨਾ ਚਿਰ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਤੀਸਰਾ ਮੈਂਬਰ ਦਸਖਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ। ਫਿਰ ਉਸ ਗੱਲ ਦੀ ਘੋਖ ਕਰਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਵੀ ਉਹ ਦਸਖਤ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਅੰਤਰੰਗ ਕਮੇਟੀ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਫਰਵਰੀ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਸਾਡੀ ਹੋਈ ਆ ਅੰਤਰੰਗ ਕਮੇਟੀ ਦੀ ਮੀਟਿੰਗ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਾ 85 ਅਧੀਨ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਏਜੰਡਾ ਸੀ, 69 ਨੰਬਰ ਆਈਟਮ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਸੀ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਰਦਾਰ ਰਘੂਜੀਤ ਸਿੰਘ ਵਿਰਕ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਦਸਖਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅਤੇ ਅੰਤਰੰਗ ਕਮੇਟੀ ਇਹ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਦੇ ਦੇਵੇ ਕਿ ਦੋ ਮੈਂਬਰ ਹੀ ਦਸਖਤ ਕਰਨ ਅਤੇ ਬਿੱਲ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਣ। ਇਹ ਸਾਡੇ ਨੋਟਸ ਵਿੱਚ ਤਾਂ ਘਪਲਾ ਤਾਂ ਆਇਆ, ਅਸੀਂ ਇਹਦਾ ਵਿਰੋਧ ਕੀਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਦਾਲ ਵਿੱਚ ਕਾਲਾ ਨਹੀਂ ਗਿਆ, ਦਾਲ ਕਾਲੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ, ਜਦੋਂ ਇੱਕ ਤੀਸਰਾ ਮੈਂਬਰ ਦਸਖਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹਦੀ ਜਾਂਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਆ। ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਮੈਂਬਰ ਦੋ ਹਾਂ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਸ ਵੇਲੇ ਅਸੀਂ 15 ਬੈਠੇ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, 13 ਉਹ ਨੇ, ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਥੇ ਕਿਹਨੂੰ ਸੁਣਨੀ ਆ? ਨਹੀਂ ਸੁਣੀ ਗਈ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਅੱਜ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣਾ ਪਿਆ। ਭਈ ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਲਓ ਭਈ 239 ਕਮਰਿਆਂ ਲਈ ਜਾ ਕੇ ਚਾਈਨਾ ਦੀ ਕੰਪਨੀ ਕੋਲੋਂ ਸਮਾਨ ਖਰੀਦਿਆ ਗਿਆ,
तो सानू भरोसेयोग सूत्रों को पता लगा इसकी जाँच करा रहे हैं भाई ये कंपनी भी बोक्स बनाई गई है बोक्स बनी है जे वो असलीयत आया तो फिर संगत के सामने लियावांगे सच दसो कि वाकई चाइना गए सी पहला सवाल यही है नहीं जी सानू इहदे बारे कोई जानकारी नहीं असी नहीं कह सकते भी गए या कि नहीं गए फिर चाइना का जिक्र कित्थों आ जांदा नहीं कंपनी चाइना फर्म चाइना की यह पता लगा भी ये चाइना की आ और हांगकांग च आ जो दस्या गया ना भी हांगकांग उतों खरीद किया गया समान है हांगकांग तो ये हुण जिहड़ी सानू सूचना मिली आ असीं घोख करांगे भी वाकई ये असल आ कि जां बोक्स आ चलो अगला सवाल है कि रघुबीर सिंह साइन क्यों नहीं कर रहे तो सीगा भी तीन जिहड़े खरीदार होंदे ने कोई जिन्ने भी उच्च मैंबर उन्होंने साइन होंदे ने तीन मैंबर सी दोने साइन करते तीसरा व्यक्ति साइन क्यों नहीं कर रहा हाँ बिल्कुल नहीं नहीं कर रहा ये तो स्पष्ट आ कितने गड़बड़ होगी तिना विच अंडरस्टैंडिंग कितने नहीं अंडरस्टैंड होगी भी इहदा मतलब मैं तो कहंगा ठेठ पंजाबी विच भी उन्होंने हिस्सा नहीं मिलिया मैं तो कहंगा नहीं तो क्यों नहीं करता जदों मैंबर आ आप खरीदण विच शामिल आ जे उहदे विच उह समझदा भी इह कोई बेइज्जती होई आ तो संगत दे सामने कहे जे उह सही आ ते जे उह लुकदा दस्तखत नहीं कर रहा अपने फर्ज ते कुताही उहदा फर्ज बनता उत्थे दस्तखत करने अज जे मान लो सब कुछ सही आ सब कुछ सही होया होवे ते अज जे श्रोमणी कमेटी कटहरे च आई आ ते उस बंदे करके आई आ ना कि उह दस्तखत नहीं कर रहा जिन शक पैदा किए कि जरूर इहदे विच कोई गड़बड़ आ जिहड़ा बंदा शक साइन नहीं कर रहा दूसरे पासे तुसी जो तीन बंदे की गल कर रहे हो जो एक सबका सकत्तर ने जनरल सकत्तर ने जिहदा नाम हरचरण सिंह है उन्होंने किताब लिखी है पूरी श्रोमणी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी उत्ते एसजीपीसी उपर भी घोटाले किवें होंदे ने काफ़ी लंबा चौड़ा जिक्र दिता है तुसी उन्होंने कटहरे च खड़ा कर रहे हो वेखो गल आ वो कटहरे च नहीं उन्हें तो दस्तखत कर दिते ने उस बंदे ने तो दस्तखत कर दिते उस कमेटी में सी जनरल सकत्तर नहीं सी सकत्तर सन मुख सकत्तर सन जनरल सकत्तर ते मुख सकत्तर जिहड़ा फर्क हुंदा जिहड़ा मुख सकत्तर आ जां अफसर मतलब नियुक्त किया जाता जिहड़ा जनरल सकत्तर आ ये जिहड़े चुने हुए मैंबर ने उन्हां विचों जां नामजद किए मैंबरों चों बनता किन्ने पैसे का कपल हो सकता 5 करोड़ कुछ की तुसीं रकम कह रहे हो किन्ने का समान हो सकता जो तुसीं गल कर रहे हो हुण तुसीं पत्रकार हो तुसीं अंदाजा ला लो 239 कमरे ने उन्हां विच बैड आया है टेबल आया है कुर्सी आई है वो किन्ने एकदम महंगे तो महंगा कि अपने आप अंदाजा ला लो कोई किता होना ना दे कोई जोड़ घटाओ किता ही होना कुछ नहीं बारे जी कुछ नहीं कहेंगे असं घोटाला सामने लिया अं सब कुछ करा भाई जे इतने वधिया तो वधिया खरीदते हैं तो वह किन्ने का होंगे कि चाइना तो यो रेट आ कि ये कंपनी भी चाइना की है ये सारे जो सवाल ने शक के घेरे च ने दूसरे पास एक होर भी गल कर ली कि एस जी पी सी हम गल कर रहे हो भी इस घपले होए ने घपले पहले भी होए ने तुहानू पता होना है तुम श्रोमणी अकाली दल पार्टी भी रह चुके हो सियासी पार्टी के भी घपले होर भी पहले होए ने सवाल पहले ही उठता कि उस वे आवाज़ क्यों नहीं चुकी गई उस वे की अंतर्गत कमेटी जी गई राजनीति हत्थों खेडती सी वेखो गल आ अफसोस इस गल का यह आ कि जिहड़ी श्रोमणी अकाली दल वालों टिकट मिली मैंबरां नूं जिहड़े मैंबर बने दुखांत यह आ कि गुरद्वारा एक्ट अनुसार श्रोमणी कमेटी मैंबर का खूनी रिश्ते विच्चों कोई भी मैंबर जिहड़ा उत्थे सर्विस नहीं कर सकता अज वड्डी गिनती विच उह मैंबर ने जिन्हां दे पुत भतीजे जवाई लड़कियां जिहड़ियां ने श्रोमणी कमेटी विच सर्विस कर रही ने वो निजी हितां करके इस संस्था का नुकसान कर रहे ने एडी महान संस्था साड़ी जिन्हों सिख पार्लीमेंट कहा जाता दुनिया में साड़ा सिर नीवा हो रहा उन्हां दी चुप करके ते चुप इस करके कि उन्हां दे निजी हित ने मैं एक स्पष्ट सवाल है जिस तक श्रोमणी अकाली दल की सरकार रही है कोई भी यहोजे कपड़े जिहड़े सामने नहीं आ रहे सी हुण आ रहे ने दबा हैगा सी तुहाडे कोई दबा हैगा सी स्पष्ट सवाल एक देखो जिहड़ा को कपड़ा आंदा है जिहड़े को बिल आउंदे ने जिहड़ी जांच होनी आ उह जिहड़े अहुदेदार ने 15 उन्हां तक सीमित रहिंदी आ मैंबरां तक नहीं आउंदी मैं उहदी गल कर रहा ना जदों सरकार दी सी उदों तक तुसीं 11 मैंबर दी गल कर रहे हो तक कमेटी दे आउंदे नहीं नहीं सुन लो ना पर मैं उदों नहीं सी मैनूं नहीं पता कोई आया कि नहीं आया जदों मैं मैंबर ही नहीं मैनूं की पता उस वेले दा मंनदे हो कि दबाव हुंदा ये तो स्पष्ट आ कोई भुलेखे वाली गल थोड़ी आ जदों लिस्ट ही चंडीगढ़ों जानी आ कौन प्रधान आ कौन सीनियर मीत प्रधान आ कौन जूनियर मीत प्रधान आ कौन जनरल सकत्तर आ कौन अंतर कमेटी मैंबर आ तो दबा तो कोई गल ही नहीं उस तो बिना बीबी जगीर कौर जी का नाम चंडीगढ़ तो गया सी नहीं जरूर गया हो क्यों नहीं जे बीबी जगीर कौर का नाँ जो पेश किया गया तो वह हुक्म आया तो फिर ही किया
ये तुम एक अटल सच्चाई है ना जी भाई, ये जिहड़े नां ने जिहड़े श्रोमणी कमेटी दे अहुदेदार ने यह तो पार्टी प्रधान वालों फैसला हुंदा इहनां दा। सवाल है कि जिस तरीके उन्होंने कपले की लिस्ट लैके आ रहे हो जो श्रोमणी अकाली दल वाले भी कपले हुए मनते उस चीज़ जो तुम मौजूद है किसी नहीं। मैं गल कहना भाई श्रोमणी कमेटी सवालों के घेरे च इस करके आई, अफसोस इस गल का कि असी 21 तरीक ननकाणा साहब के साके की 100 साल मना रहे हैं। लक्ष्मण सिंह धारोवाली होना जिन्हां ने गुरद्वारा प्रबंध मंतां को लैण लई जिउंदियां उन्हां नूं सड़ दिता गया, अग्निभेट कर दिता गया जिउंदियां, कि ये असी अपने गुरद्वारियां विच ये दुराचर नहीं होण देणे, इत्थे बेनिजमियां नहीं होण देणियां, बेईमानियां नहीं होण देणियां, ते ये अज फिर साढ़े जिहड़े ने ये मंत बन के बह गए। सानू शर्म आउंदी आ के एक इदां दी संस्था दस दो राजनीति पार्टियां सियासी दबाव पाउंदियां ने कि एसजीपीसी विच नुक्स है, नुक्स कित्थे नुक्स दस दो। नुक्स ये आ भी जिहड़ा असी सियासी पार्टी श्रोमणी कमेटी के मैंबर चुगदी आ, किसी सियासी पार्टी नू हक नहीं होना चाहिए कि श्रोमणी कमेटी वह बंदा जिहड़ा सियासत में हिस्सा लेंदा वह श्रोमणी कमेटी का मैंबर होए। मैं आखिरी सवाल है, हरचरण सिंह ने किताब लिखी सी कि वह किताब जो कपले होए ने तो लगता कि उसकी जांच होनी चाहिए है जो उसकी तवज्जो नहीं देना चाहते। मैं तो कहना सवा रुपये की भी जे कि घबड़ा तो वो भी जांच होनी चाहिए है, तो लखां देने क्यों नहीं होनी चाहिए। हाँ नवी कमेटी बनेगी ना, गैर सियासी कमेटी बनेगी, वो कराऊगी। जिन्ना चिर सियासी पार्टी का कब्जा रहेगा उन्ना चिर घबड़े की जांच नहीं होनी। उम्मीद है कि गैर सियासी पार्टी बन जाएगी। मैं उम्मीद आ कि जी हूँ आने वाली इलैक्शन है ना, हूँ जागरूक हो गए ने। अगे लोग वोट पाते पंथ के नाँ पर, तो लोग समझते पंथ आ अकाली दल, लोग समझते सी पिंडा में जो जानी गलत आखना भी असी तो पंथ में वोट पाने, वो समझते भी गुरद्वार के सारा जोड़ा प्रबंध लैन अकाली दल ने संघर्ष किया तो यदा हक बनता। अज लोगों पता लग गया भी हम पंथ नहीं, ये बादल दल आदल परिवार की मुठ वेच आज वोटर जागरूक आ। मैं गल दावे ना कहना जी आने वाली इलैक्शन आ वो गैर सियासी होगी। तुम लगता जागरूक है जो एसजीपीसी काम कर रहे हैं अहदेदार ने जनरल सकत्र ने कोई भी है उन्होंने जागरूक होना भी जरूरी है, लोग तो जागरूक हो जाएंगे, वो जागरूक होने के तो गड्डी चलेगी ना। गल सुनो उन्होंने कीमत मिल रही है अपने अफसर जदों उन्होंने नजायज काम कराया जाता अफसर को, तो फिर अफसर भी अपना नजायज काम दस दिए भी अपने पुत पुती उत्तर नौकरी उत्ते लवा लेंगे ने नियुक्तियां करा लेंगे ने, तो हूँ लुट्टी जाओ राम नाम की लूट। आम सिख की करे, सिख कहने पार्लीमेंट है आम सिख की करे, फिर आज सवाल चुके जाते हैं। आम सिख ने करके दस दिता पिछलियां चोणां 17 च मत देती बादल दल नूं कि इहदे मैंबर सिर्फ 14 रह गए, इदू वड्डी होर बात की देनी है संगत ने। संगत ने करके दसता, आने वाली चोणां च फिर दस दूगी करके। तो सारी गलबात सुनी सर मौजूद सन अमरीक सिंह, जो कपला होया कपले दे विच कितने ना कितने 5 करोड़ कुछ का समान जो फर्नीचर कह गया उत्थे लग्या सारा गढ़ी सतान के, दूसरे पास कितने ना कितने सवाल निशान है एसजीपीसी उत्ते लगातार जो कपले ने बाहर आ रहे हैं। पेज में लाइक कर देना, वीडियो शेयर कर देना ता कि जानकारी दूजे तक भी पहुँच सके, क्योंकि सवाल सियासत के भी ने कितने ना कि सवाल धार्मिक लैके भी जोड़े जा रहे हैं, क्योंकि 2022 चोणा ने इस पर भी कितने ना कि जो चोणा होनी ने एसजीपीसी ने उसमें भी देख के जोड़ा जा रहा।